गुड मॉर्निंग ऑल माय डियर स्टूडेंट्स, दिस इज प्रोफेसर नीतू घई फ्रॉम डिफेंस सर्विसेज एकेडमी एंड वंस अगेन आई वेलकम यू ऑल टू योर ओन इंग्लिश क्लास, दैट इज इंग्लिश विद नीतू मैम। ओके स्टूडेंट्स, टुडे आई एम हियर विद अ न्यू सेगमेंट ऑफ इंग्लिश एंड दैट इज वोकैबुलरी। वोकैबुलरी, यस, टुडेज वीडियो इज वोकैबुलरी विद फन। हमने इससे पहले भी वोकैबुलरी सेगमेंट में सिनोनिम्स और एंटोनिम्स किए हैं। एक वर्ड के कितने सिनोनिम्स हैं, उसके कितने एंटोनिम्स हैं, अलोंग विद दैट आई हैव गिवन यू द सेंटेंस आल्सो टू यूज दैट वर्ड इन दैट सेंटेंस। बट टुडे द मूड इज डिफरेंट, टुडे द एटमॉस्फेयर इज डिफरेंट एंड इन दिस वंडरफुल वंडरफुल प्लीजेंट एटमॉस्फेयर आई एम हियर विद दैट टॉपिक विद अ ट्विस्ट and that is vocabulary with fun, and I promise you all you will enjoy that video and you will never forget any of the word from today's lecture. That is my assurance to you. So let's begin vocabulary with fun. So students, let's begin today's topic, and you all know today's topic is vocabulary. So in this video I'll be giving you some tricks to remember some difficult word, some short tricks which will help you to memorize your vocabulary. That is why these are vocabulary tricks. देखो बच्चे, dictionary में इतने सारे words हैं, हम सारे words अपने mind में याद रख सकते हैं क्या? अब उसके लिए, अगर कुछ words के लिए अगर कुछ specific tricks हो तो you will remember that word no matter what, and those tricks today I'll give to you, and I promise to you you will never forget those words in your whole life. Yes, in your whole life you will never forget those words. And let's begin vocabulary with fun. As I have promised you, I'll be teaching you vocabulary, and that also vocabulary with fun. So let's begin. So students, let's begin today's lecture, and the first word in today's lecture is abeyance. See the pronunciation, it is abeyance. Abeyance means किसी दुविधा में फंस जाना. Abeyance means when you are stuck somewhere. आप कहीं अटक गए हो, आपको confusion हो रहा है क्या करना है क्या नहीं करना. You are not carry on your process. आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हो. See the picture. Here the batsman is here and this is the last ball of the inning. और सारे के सारे fielders they are there to take his wicket because this is the last chance to win. Okay, अब जो batsman है he is in abeyance. वो दुविधा में है, वो दुविधा में होकर थोड़ा रुक गया है, उसको समझ नहीं आ रहा, वो confused हो गया है कि क्या करे, कहाँ पर shot मारे, कहाँ पर ball को deliver करे. See, all the fielders are nearby the batsman because they want to take his wicket, because the fielders are thinking this is the last ball to take his wicket. Aur batsman ko bhi ye hai ki last ball hai to mujhe sixer marna hi marna hai to make the match won. Ab duvidha hai, duvidha hai to batsman wahi stuck ho gaya hai, confuse ho gaya hai, aage kuch soch nahi pa raha. To that is abeyance. Abeyance means to stuck somewhere. To, आप कहीं अटक गए हैं, आप दुविधा में फंस गए हैं. That is abeyance. Now check out the meaning. Abeyance, किस abeyance means suspension. Suspension means आप अटक गए हैं, आप वापस नहीं आ पा रहे हैं, आप रुक गए हैं थोड़े टाइम के लिए. Now I have told you the meaning of suspension and restigate. Suspend जब हो रहा है तो वो temporary period के लिए. तो abeyance मतलब abeyance में आप suspend कर रहे हैं अपना decision. Abeyance means आप time ले रहे हैं अपना decision execute करने में. That means आप थोड़े time के लिए अटक गए हैं, थोड़े time के लिए वहीं रुक गए हैं. Okay, now see. अब see the synonyms of abeyance. Abeyance ka synonym cessation. Abeyance ka synonym inaction. Inaction means action nahi ho raha hai. Aap ruk gaye hain. Aap thodi der ke liye stuck ho gaye hain. Phas gaye hain kahin. Duvidha mein phas gaye hain. Abeyance ka meaning intermission. Aap ruk gaye hain beech mein. Pause. Pause matlab ruk jana. Abeyance का मतलब latency, मतलब आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं. So all these are synonyms of abeyance. So let's check some more
synonyms of abeyance. Now see, abeyance ka synonym hai suspension. That means thode time ke liye kahin atak jana, thode time ke liye kahin ruk jana. Reservation, aapne rok diya hai, aap aage nahi ja rahe, ab wahan wo cheez ruk gayi hai. Expectation, aap ummeed kar rahe hain ki aage kya hoga, बट आप कुछ कर नहीं पा रहे हैं. ओके, इसके एंटोनिम्स क्या होंगे? रिवाइवल. रिवाइवल, आपने फिर से चालू कर दिया, आप फिर से उसको कंटिन्यू कर रहे हैं. रिन्यूअल, आपने फिर से उसको नए तरीके से कंटिन्यू किया है. एक्शन, जब एबियंस का सिनोनिम है इनएक्शन, तो एबियंस का ऑपोजिट होगा एक्शन. ओके, तो आई होप एबियंस वर्ड अब आप लाइफ टाइम नहीं भूलोगे. एबियंस मीन्स टू स्टक समवेयर, किसी दुविधा में फंस जाना, अपना काम थोड़ी देर के लिए रोक देना, बिकॉज आपको समझ नहीं आ रहा कि आगे क्या करना है. ओके, नाउ चेक आउट द नेक्स्ट वर्ड. द नेक्स्ट वर्ड इज एक्रू, ACCRUE. एक्रू करना. अब एक्रू करने के मीनिंग से पहले सी द सिंबल और द इमेज ऑन द बोर्ड. एक्रू में सी द गोल्ड कॉइन्स, गोल्ड कॉइन्स, गोल्ड कॉइन्स, गोल्ड कॉइन्स, गोल्ड कॉइन्स. अब ये कॉइन्स यहां देखो, डे वन, डे वन को हमारे पास इतने हमने कॉइन्स इकट्ठे किए थे, डे टू को हमने इतने किए, डे थ्री को हमने इतने ज्यादा किए. सी, ये डे 10, ये डे 20 एंड दिस इज डे 30. दैट मीन्स फर्स्ट डे हमारे पास इतने कॉइन्स थे एंड एट द एंड ऑफ द मंथ हमारे पास इतने कॉइन्स हो गए. दैट मीन्स पहले इतने, फिर इतने, फिर इतने और लास्ट इतने. तो हमने ये क्या किया? हमने ये एक्रू किए. एक्रू का मतलब इकट्ठा करना, एक्रू का मतलब एक्यूमुलेट करना, एक्रू का मतलब जमा करना. ओके, सी यहां सिक्के जमा कर रहे हैं, आज इतने सिक्के जमा हुए, फिर वो बढ़कर इतने हो गए, ये हमने और ऐड कर ली है इसमें, इसके बाद ये और ऐड हो गए, तो ये जमा होते जा रहे हैं एंड द लास्ट ये और ऐड हुए, तो दीज आर द टोटल कॉइन्स वी हैव एक्रूड इन द लास्ट वन मंथ. तो एक्रू करने का मतलब है बच्चा इकट्ठा करना, जमा करना, एक्यूमुलेट करना. ओके, नाउ I hope accrue का मीनिंग अब कभी भी नहीं भूलोगे. Let's check some of the synonyms of accrue. Now, accrue grow by addition. धीरे धीरे addition होके बढ़ रहा है, नए से start नहीं हो रहा. See the thing, नए से start नहीं हो रहा. First day हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 coins थे. उसके बाद डे 10 को 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 हुए. दैट मीन्स 7 + 4. तो हम उसी में ऐड करके ग्रो हो रहे हैं, उसी में जमा कर करके बढ़ रहे हैं. दैट इज डेवलप होना, ग्रो करना, एक्यूमुलेट करना, वृद्धि करना, बढ़ना. तो यहाँ 7 थे, यहाँ 11 हुए, अब इसके बाद ये और ऐड हो गए, ये और ऐड हो गए. तो ये सब क्या हो रहा है? ये सब accumulation हो रहा है, जमा हो रहा है. ओके, नाउ सी सम ऑफ द synonyms ऑफ accrue. अब synonym, अच्छा सीधा एग्जाम्पल, प्लेयर्स कैन accrue पॉइंट्स थ्रू वीकली चैलेंजेस. तो जो भी गेम है, गेम में आप पॉइंट्स accrue करते हो. आप डेली गेम खेलते हो या वीकली गेम खेलते हो, तो आपके पॉइंट्स उसमें एड ऑन होते जाते हैं, आपके पॉइंट्स उसमें ऐड ऑन होते जाते हैं. अगर फर्स्ट डे आपके 10 पॉइंट्स हैं, टुमारो अगेन यू विल प्ले सम गेम एंड यू विल अर्न 5 पॉइंट्स, तो टुडे यू विल बी हैविंग द स्टॉक ऑफ 15 पॉइंट्स बिकॉज यू हैव एक्रूड योर पॉइंट्स. तो जमा होना, उसमें ऐड ऑन होना. ओके, सी द सिनोनिम्स. एक्यूमुलेट मतलब इकट्ठा होना, कलेक्ट मतलब जमा होना, लार्ज दैट मीन्स इकट्ठा हो के वो बहुत ज्यादा हो गया है. ओके, ये तो हुए उसके सिनोनिम्स. चेक आउट द एंटोनिम्स. एंटोनिम्स मीन्स ऑपोजिट. अब जब एक्रू करने का मीनिंग है जमा करना, तो उसका ऑपोजिट क्या होगा? बांट देना, बिखेर देना, स्कैटर कर देना. ओके, नाउ सी एंटोनिम्स है लेसन कर देना, मतलब कम कर देना. ओके, डिवाइड कर देना, रिड्यूस कर देना, और भी वर्ड्स हैं इसके जो सिनोनिम्स में काम आ सकते हैं. एंड दीज वर्ड्स विच कैन बी यूज फॉर द एंटोनिम्स आर स्कैटर,
नाउ स्कैटर करना अलग अलग बिखेर देना, ओके नाउ स्कैटर डिवाइड, आप बांट दे रहे हो, आप इकट्ठा नहीं कर रहे हो, ओके तो दैट इज स्कैटर डिवाइड लेसन रिड्यूस आर द एंटोनिम्स ऑफ एक्रियू, तो याद रहेगा एक्रियू वर्ड, वेरी गुड, चेक आउट द नेक्स्ट वर्ड, सी द कैरेक्टर्स ऑन द बोर्ड, अब अगर ये पिक्चर देखते ही ना, इफ यू हैव सीन सम ऑफ द ओल्ड मूवीज और योर पेरेंट्स मस्ट हैव सीन सम ऑफ द ओल्ड मूवीज, कुछ तो याद आया होगा इस कैरेक्टर को देख के, शक्ति कपूर, नाउ शक्ति कपूर इज नोन एज वन ऑफ द बिगेस्ट विलन ऑफ द बॉलीवुड, ये आपको पता है ना, अगर विलन है तो वो कैसा काम करेगा, वो सारे काम गलत करेगा, विलन है तो वो सही चीज नहीं करेगा, विलन है तो जो सोसाइटी के नॉर्म्स है वो उसको फॉलो नहीं करेगा, क्योंकि उसकी सोच उल्टी है, क्योंकि उसकी सोच गलत है इसलिए वो विलन है, ओके नाउ सी द वर्ड औरी, द वर्ड इज औरी, औरी औरी ऑकवर्ड, ऑकवर्ड पता है आपको, यू हैव डन दैट वर्ड ऑकवर्ड, नाउ इससे मिलता जुलता वर्ड है ये ऑकवर्ड, ऑकवर्ड मीन्स एम्बैरेस्ड, ऑकवर्ड मीन्स अनकंफर्टेबल, अगर आप बोलो आई फेल्ट ऑकवर्ड इन हिज कंपनी, मुझे उसके साथ अच्छा नहीं लगा, मुझे उसकी कंपनी में बैठना अनकंफर्टेबल लगा, मुझे उसकी कंपनी में बैठना एम्बैरेस लगा, मतलब अनकंफर्टेबल, गलत, वैसे ही औरी का मतलब होता है जो सीधे रास्ते नहीं चलता, जो टेढ़े मेढ़े रास्ते चलता है, जिसका दिमाग गलत चलता है, जिसका दिमाग में हमेशा उल्टे ख्याल आते हैं, जिसके दिमाग में हमेशा विलेनियस ख्याल आते हैं, सी इसकी शक्ल देख रहे हो, शक्ल से ही वो टेढ़ा दिख रहा है, शक्ल से ही उसके दिमाग में कुछ विकेड आइडिया लग रहे हैं, शक्ल से ही उसके दिमाग में कुछ तो गलत लग रहा है, दैट इज औरी, तो औरी विच डज नॉट फॉलो द करेक्ट पाथ, जो सीधे रास्ते कभी भी नहीं चलता, जो हमेशा गलत चीज को प्रेफर करता है, जो हमेशा दूसरों के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है, ओके नाउ अ फील्ड, अड्रिफ्ट, नाउ दिस वर्ड इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, अड्रिफ्ट, अड्रिफ्ट इज अ पर्सन हु विल नेवर लिसन टू योर गुड सजेशंस, अड्रिफ्ट इज अ पर्सन हु विल नेवर फॉलो द राइट पाथ, Adrift is the person who will always choose the wrong path. Okay, तो जो सही रास्ते पे नहीं चलता, जो हमेशा गलत चीज ही चूज करेगा, जो हमेशा सही रास्ते के अलावा चूज करेगा, that is adrift. Okay, crooked. Crooked मतलब तिकड़मबाज दिमाग वाला, crooked मतलब बहुत गलत सोच वाला. Okay, अब हम ये crooked और कहाँ यूज करते हैं, see. Crooked is an adjective. और हम यूज करते हैं ये क्रूक्ड टीथ, टीथ इज नाउन, क्रूक्ड इज एडजेक्टिव, तो टीथ कैसे क्रूक्ड हो गए, टीथ क्रूक्ड तब होते हैं जब टेढ़े मेढ़े दांत होते हैं, तो क्रूक्ड मतलब टेढ़ी सोच वाला, क्रूक्ड मतलब जो सीधा कभी भी नहीं करेगा, क्रूक्ड मतलब रॉन्ग, क्रूक्ड मतलब बैड, तो टीथ क्रूक्ड कैसे होंगे, जब दांत टेढ़े मेढ़े होते हैं, जब दांत खराब होते हैं, जब दांत आधा टूट जाता है, टेढ़ा हो जाता है, दैट इज क्रूक्ड, ओके नाउ आउट ऑफ ऑर्डर, ऑफ कोर्स आउट ऑफ ऑर्डर जो ऑर्डर में नहीं रह रहा है, जो सीधे तरीके से काम नहीं कर रहा वो आउट ऑफ ऑर्डर है, अनफेयर मतलब गलत, एज पर द लॉ एज पर द रूल्स जो गलत है वो अनफेयर है, वो औरी है, वो क्रूक्ड है, फॉल्टी फॉल्टी मतलब गलत, जो सही नहीं है वो फॉल्टी है, This is a faulty behavior. ये behavior गलत है. This is very awkward behavior. ये behavior awkward है. Okay? तो crooked, awry, awkward, that means wrong. Okay? और जब भी awry word आए, इसकी शक्ल जरूर याद रख लेना. See how this person is shocked to see him. Okay? How Salman Khan is shocked to see his crooked idea. उसके दिमाग में कुछ तो तिकड़म idea चल रहा है. कुछ तो ऐसा idea चल रहा है कि ये परेशान हो गए कि यार ये सोच क्या रहा है. ओके तो औरी मतलब विकेडियस, औरी मतलब चालाक, औरी मतलब गलत, क्लियर डन, नाउ व्हाट इज द ऑपोजिट ऑफ औरी, सम मोर एंटोनिम्स ऑफ औरी वी कैन सी हियर, सी दो कबूतर बात कर रहे हैं और बात करते करते आपको बता रहे हैं, आपको पढ़ा रहे हैं कि औरी का ऑपोजिट क्या होता है, सी
ऑरी को ऑपोजिट स्ट्रेट मतलब सीधा, अड्रिफ्ट जो सीधा कभी भी नहीं चलेगा, हमेशा उल्टे रास्ते से जाएगा, उसको ऑपोजिट स्ट्रेट, जैसा सीधा रास्ता है वो सिंपल वे ही फॉलो करेगा, वो कभी भी गलत वे फॉलो नहीं करेगा। नेक्स्ट इज ऑन कोर्स, वो सीधे सीधे कोर्स पे जाएगा, रूट पे जाएगा। नेक्स्ट इज सिमेट्रिकल, सिमेट्रिकल मतलब सेम। अब देखो ये सिमेट्रिकल, ये स्ट्रेट, ये ऑन कोर्स, ओके। अब क्रूक्ड क्या होगा, ऐसा, दिस इज क्रूक्ड, टेढ़ा मेढ़ा, ओके। नाउ इवन, लेवल, सेम, राइट, वेल, ऑल राइट, ऑर्डर्ड, क्रूक्ड होता है टेढ़ा मेढ़ा। दैट मीन्स अगर आपकी सोच सीधी है यू विल थिंक एवरीथिंग इन पॉजिटिव वे, अगर आपकी सोच टेढ़ी मेढ़ी है दैट मीन्स आप गलत रास्ते पे जा रहे हो। डन, ओके। नाउ चेक आउट द नेक्स्ट वर्ड, से बाय बाय टू द पिजन्स, बाय बाय कबूतर। नाउ द नेक्स्ट, एंड द नेक्स्ट वर्ड इज बेडलम। नाउ बेडलम बादाम नहीं, बादाम नहीं खा रहे हैं हम। बेडलम मीन्स बहुत शोर, क्लास में करते हो आप शोर जब आपकी टीचर नहीं रहती है, हाउ यू क्रिएट द डिन, डिन। नाउ व्हाट इज डिन, मैंने अभी एक वर्ड यूज किया डिन, डिन का मतलब होता है शोर शराबा, बहुत शोर, बहुत चिल्लम चिल्ली मचाना, बहुत ज्यादा आवाज करना, दैट इज डिन, डिन मतलब शोर, ओके। सेम थिंग इज बेडलम, बेडलम, सी द प्रोनाउंसिएशन, इट इज बेडलम, ओके। नाउ मीनिंग अ ग्रेट डील ऑफ डिसऑर्डर, नॉइज ऑफ कंफ्यूजन। अब इतना शोर आ रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा किसकी आवाज है, everyone is just making noise. Have you seen some of the rally? इलेक्शन की रैलीज होती हैं, कैंपेन होता है, गणपति का जब हम गणपति विसर्जन होता है, ओके, रिमेंबर कितना शोर होता है, इतनी आवाजें हो रही हैं, दैट इज बेडलम, दैट इज डिन, दैट इज कमोशन। दैट मीन्स इतनी तेज आवाज कि आपको समझ ही नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है, ओके, बहुत तेज डीजे बज रहा है, सब डांस कर रहे हैं, दैट इज बेडलम, ओके। नाउ व्हेन द फायर अलार्म साउंडेड इन द नाइट क्लब, इट वॉज बेडलम एज एवरी वन ट्राइड टू गेट टू द एग्जिट। तो जब क्लब में रात को डांस पार्टी में फायर अलार्म बज गया, उस समय इतना शोर हो गया आपस में लोगों का कि सब कंफ्यूज हो गए कि एग्जिट कहां से है, तो सब लोगों को बाहर जाने की जल्दी है, सब लोग चिल्लम चिल्ली मचा रहे हैं, सब लोग शोर कर रहे हैं, राइट, क्योंकि उन सबको बाहर जाना है, तो वो उस बाहर जाने की होड़ में इतना शोर मचा रहे हैं कि आवाज ही नहीं आ रही कुछ, तो दैट इज बेडलम, ओके। सी सम मोर वर्ड्स फॉर बेडलम, ओके, बेडलम। अब बेडलम इन असाइलम, नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज असाइलम, असाइलम मींस अ प्लेस where mental patients are kept, mental hospital type ka, jahan pe people having mental problems they are kept. Ab imagine karo koi mental hospital hai, pagal khana hai, pagal khane mein kaisi awaazein aayengi, ekdam shor, sab chilla rahe hain, sab shor macha rahe hain, ab sab shor macha rahe hain to kuch awaaz nahi aa rahi, to wahan pe kya hoga, bedlam. Asylum means a sort of mental hospital where people with mental disorders are kept. Okay, see this. सब लोग अपने ही धुन में हंसे जा रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, because they don't have any control over their mind. That is why they're having mental disorder. Okay, अब bedlam के synonyms क्या होंगे? Bedlam के synonyms है chaos. Chaos. Okay, chaos, शोर शराबा. कमोशन, शोर शराबा, डिन, शोर शराबा, टर्मोइल, शोर शराबा, ओके। तो व्हाट वर्ड्स यू हैव टू रिमेंबर, टर्मोइल, डिन, कमोशन, दीज आर द सिनोनिम्स ऑफ बेडलम। हमको केओस तो पता ही है, केओस मतलब शोर, ओके। अब जल्दी से इसका एंटोनिम देखते हैं, एंड व्हाट इज द एंटोनिम ऑफ बेडलम, द एंटोनिम, अच्छा वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेडलम, जल्दी से। Now, बेडलम एट राहुल रैली, राहुल गांधी की रैली में शोर हो गया, एकदम हंगामा हो गया, दैट इज बेडलम। तो बेडलम जब बहुत शोर हो रहा है,
बहुत हंगामा हो रहा है, किसी को आवाज़ ही नहीं आ रही कि हो क्या रहा है। तो जब सब मिलके शोर मचा रहे हैं, सब मिलके उधम मचा रहे हैं, दैट इज बेडलम। ओके, अब अगर सब लोग शांत हैं तो वो बेडलम नहीं है। दैट मीन्स बेडलम का ऑपोजिट है काम, शांत। बेडलम का एंटोनिम है ऑर्गेनाइज्ड। अब क्लास में जब टीचर हैं तब कैसे बैठते हैं? एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में, एकदम शांत, पीसफुल। दैट इज द एंटोनिम ऑफ बेडलम, पीस, हार्मनी। ओके, तो टुडे वी हैव लर्न सम वर्ड्स एंड दोज वर्ड्स विद फन। तो डोंट मेक बेडलम एट योर हाउस, घर पे हंगामा मत मचाना। ओके, जस्ट बी इन हार्मनी विथ योर सिबलिंग्स, बी इन हार्मनी विथ योर फ्रेंड्स। दैट इज टुडेज वर्ड। बेडलम मीन्स हंगामा करना, शोर मचाना, बहुत ज्यादा उधम मचाना। ओके, सो ऑन दिस नोट आई एंड टुडेज लेक्चर हेयर। आई होप यू ऑल मस्ट हैव इंजॉयड माई लेक्चर, दैट इज वोकैबुलरी विथ वन। एंड आई होप आपको आज की वोकैबुलरी ट्रिक्स पसंद आई होंगी। जस्ट गिव योर फीडबैक ऑन माई वीडियो सो एज आई कैन मेक मेनी मोर वीडियोज रिलेटेड टू दिस एंड मेनी मोर वीडियोज लाइक दिस टू मेक यू अपडेट विद द वोकैबुलरी। सो दिस इज योर नीतू मैम सेइंग यू बाय। टेक केयर, हैव अ नाइस डे।